अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल फैशन बुक। फ्रेंड्स, आज की वीडियो बहुत स्पेशल है क्योंकि आज जो सूट लेकर आई हूँ उसको लेकर कई लोगों के डाउट्स होंगे। इस वीडियो में सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे, तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखिए। तो चलिए पहले मीशो पे देख लेते हैं इस सूट के रिव्यूज़ और रेटिंग। 4.2 रेटिंग है। टॉप कलर पर्पल, ओकेजन पार्टी वेयर, प्रिंट और पैटर्न टाइप, फ्लोरल। रेटिंग्स और रिव्यूज़ तो बहुत अच्छे हैं। चलिए अब मुझे क्या रिसीव हुआ है देखते हैं। जी फ्रेंड्स, तो कुछ इस टाइप की पैकिंग में मिला है मुझे। बात करें डिलीवरी की तो वही 5-6 दिन में पार्सल रिसीव हो गया मुझे। जैसा इमेज में दिखाया गया है सेम ही आया है। पाकिस्तानी स्टाइल का ड्रेस है जो कि आजकल बहुत पसंद किया जा रहा है। टॉप का फैब्रिक नेट है जो कि अच्छी क्वालिटी की नेट है। बात करें स्लीव्स की, नेट की स्लीव दी गई है। कुछ इस तरह से वर्क किया गया है। पाकिस्तानी स्टाइल स्लीव्स है। लेंथ फुल है स्लीव्स की। सिल्वर जरी से डिज़ाइनिंग की गई है। काफ़ी शाइनिंग है वर्क में। फ्रंट साइड पे काफ़ी हेवी वर्क दिया गया है गाइस, देख सकते हैं। नेक भी देख सकते हैं आप। राउंड नेक पे वाइट मोती का यूज़ किया गया है। नेक के नीचे सिल्वर जरी से डिज़ाइनिंग की गई है। पूरे सूट पे सीक्वेंस और वाइट जरी से एम्ब्रॉयडरी की गई है। बहुत हेवी वर्क किया गया है बट बहुत लाइट वेट कंफर्टेबल है। बीच बीच में वाइट मोती लगे हैं जो कि बहुत प्यारे लग रहे हैं। बॉर्डर भी अच्छी खासी चौड़ी बनाई गई है। बहुत फिनिशिंग से वर्क किया गया है, देख सकते हैं। इस तरह से बहुत ब्यूटीफुल सीक्वेंस और जरी से बॉर्डर बनाई है। पर्पल पे सिल्वर एम्ब्रॉयडरी बहुत उठकर आ रही है। बैक साइड प्लेन नेट दी गई है जो कि बहुत सॉफ्ट है। अच्छी क्वालिटी की नेट है। ओवरऑल कुर्ती फुल पार्टी वेयर लुक दे रही है। बात करते हैं दुपट्टा की, तो नेट का दिया गया है। इस तरह की डिज़ाइन बनाई गई है पूरे दुपट्टे की चारों तरफ, जो कि दुपट्टे को काफ़ी अच्छा लुक दे रही है। दुपट्टे के बीच बीच में पर्पल मोती लगे हैं। पर्पल की जगह अगर वाइट होते तो और भी ज़्यादा उठकर आते, बट ठीक है, ये भी अच्छे हैं। दुपट्टे की लेंथ भी अच्छी है, कंफर्टेबल है ओढ़ने में। सॉफ्ट नेट है। लाइनिंग और बॉटम का फैब्रिक देख लेते हैं तो कुछ इस तरीके से मिला है। एंड ये 4 मीटर का है जो कि लाइनिंग और बॉटम के लिए है। ट्राउज़र भी बन जाएगा और अस्तर भी लग जाएगा। अगर आपका साइज़ मीडियम है तो इतने में आराम से बन जाएगा। साइज़ अगर हेवी है तो थोड़ा कपड़ा कम पड़ सकता है। फैब्रिक की क्वालिटी अच्छी है, सॉफ्ट है। सिलने के बाद बहुत सुंदर लग रहा है। लाइट वेट होने के बावजूद पार्टी वेयर लुक दे रहा है। ओवरऑल बहुत अच्छा सूट है। आप लोग इस सूट के साथ जा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको वीडियो कमेंट करके बताइए। लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। मिलती हूँ आपसे नए वीडियो में, तब तक के लिए ख्याल रखिए, दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।